काला एंड दक्कनी तितर टिप्स में खुश आमदीद। आप भाइयों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के निशान को प्रेस करें। इससे ये होगा कि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा सबसे पहले आपको पास उसका नोटिफिकेशन आएगा। सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आपके तितर के चिक्स 1-2 दिन के हैं तो उनको क्या देना चाहिए जिससे वो जल्दी बड़े भी होंगे और मरे भी नहीं। सबसे पहले आपने ये करना है कि उनको दीमक खिलानी है। 3-4 लकड़ी ले लेनी है, उनको ज़मीन में गड्ढा खोद के दबा देना है। 2-3 दिन पड़े रहे, ऊपर से पानी थोड़े से छिड़क देना है। 2-3 दिन पड़े रहे, उसके बाद दीमक बन जाएगी। ये देसी देखें वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये दीमक खिलाएं, इससे बच्चे चिक्स जो होते हैं तितर के बहुत जल्दी बड़े होते हैं। काला हो जो दक्कनी हो कोई भी हो, चिक्स के बच्चों को ये खिलाएं, इससे जल्दी बड़े होंगे और ये शौक से खाते हैं जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये देखें दीमक है, कितने शौक से खा रहे हैं। ये 1 दिन के चिक्स हैं तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे और कीमती हैं। तो आप भी ऐसी तरह दीमक होती है अपने तितरों के चिक्स को दीमक खिलाएं, ये बहुत जल्दी बड़े होंगे। कोई बच्चा तो ले आसी कोई वधिए तो छान ला एक ही गल वधी सी वधी आई गल छान ला समा है को पट्टा वो निकल जाए पई पट्टा निकल मम्मा ये पट्टा Thank you for watching.